हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय ब्लॉग। गाइस देखो, ये मेरा साइकिल है और इसका पहिया देखना जो कितना ये हिल रहा है। तो मैं इसको अभी ठीक करूंगा। बाजार में जाऊंगा तो टाइम भी लगेगा। ये हिलता है, ठीक कर देंगे। गाइस आप देख सकते हो, मैं साइकिल अब ठीक कर दिया हूँ। को बनाने में लगभग आधा घंटा लगा है। देखो कितना मस्त चल रहा है।